हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आपका प्यारा उज्जवल। तो आज तो संडे, तो मैं मेरे दो दोस्तों के साथ जिगरी अपने निकल गया था घूमने। ये हम 3 जा रहे हैं घूमने। ये नहीं पता गाइस कहाँ जा रहे हैं, बस जा रहे हैं। सुबह सुबह निकल गए। अब चलो चलते। तो गाइस अभी सबसे पहले हम जाते हैं पेट्रोल डलवाने। पेट्रोल डलवाएंगे, फिर वहाँ से निकलेंगे कहीं घूमने। तो गाइस हम लोगों ने अब डलवा लिया पेट्रोल। अब सबने मिलकर डिसाइड करा है कि शीतला माता फॉल चलते। तो अभी जब सो के उठे तो आंखें ऐसी हो रही सबकी। तो अभी अपन चल रहे हैं शीतला माता फॉल। तो चलो चलते हैं गाइस। तो गाइस अभी हम रास्ते में हैं, पहुंचने वाले हैं, पहुंचने वाले हैं। और अब यहीं का मौसम भी देख सकते हैं, इतनी तेज विंड चल रही है कि लिटरली मेरी आवाज़ भी आपको अच्छे से नहीं आएगी। देखिए आप, मैं कैमरा पलटाता हूँ। गाइस मानपुर हाईवे पहुंच चुके हैं हम। और बाइक बहुत तेज चल रही है, इससे आंसू भी आ रहे हैं हमको। गाइस तो मानपुर पहुंच चुके हैं। अभी आगे से टर्न आएगा, फिर टर्न लेके शीतला माता फॉल के लिए। गाइस शीतला माता फॉल के लिए टर्न ले लिया हमने। जा रहे हैं अब तीनों हम शीतला माता फॉल्स। तो चलो आगे चलते, आपको दिखाता हूँ आगे। गाइस अभी हम शीतला माता फॉल आ रहे थे, तो यहाँ पता चला कि पुलिस वालों ने बंद करके रखा है। क्योंकि ये देख सकते हैं आप, ये बंद था। अभी हम वापस जा रहे हैं क्योंकि यहाँ अभी पता नहीं किसी की कुछ हो गया था, इसलिए। गाइस तो शीतला माता फॉल बंद था किसी कारण से, मतलब कुछ कारण था, हमको नहीं पता। पुलिस वालों ने बैरिकेड लगा के रखा था। तो फिर अब या तो हम जाना पाओ जाएंगे या फिर टेकवा वाटरफॉल। तो अभी तो चलो रास्ता में चलते हैं। ये हम गाड़ी रोक के रखी हमने। गाइस अभी जैसे हमने गूगल पे देखा तो हमको एक लोकेशन दिखी, गुरु वाटरफॉल करके कुछ ऐसे 3.5-4 किलोमीटर है। तो वहाँ जा रहे हैं अभी, गुरु वाटरफॉल। तो गाइस अभी हमने कुछ लोगों से पूछा तो ये रहा वाटरफॉल, मतलब इस साइड अभी पहुँच ही रहे। ये एक नंबर जगह गाइस, मस्ट विजिट प्लेस। दिखाता हूँ मैं आपको सीन आगे का। गाइस ये रहा वाटरफॉल, देख सकते हैं। तो गाइस हम लोग डेस्टिनेशन पहुँचने वाले। थोड़ा सा ऑफ राइडिंग, मतलब थोड़ा सा कच्चा रास्ता खड़ी है कि वहाँ पे। अरे हमारे तीनों गाड़ी नहीं गाइस, हमारी तो नॉर्मल गाड़ी। पाल और ये देवपाल। हाँ अच्छी बात है। तो गाइस तेरा फोन दे दे मेरा। हम पहुँच गए डेस्टिनेशन, अच्छी जगह। तो चलो चलते आगे। ये हम तीनों ने गाड़ियाँ खड़ी कर दी, अब आ गए हैं। आगे चलते, चलो आगे चलते आपको दिखाने के लिए। बहुत प्यारा सीन हो रहा है गाइस, देख सकते हैं आप वीडियो में। यह वाटरफॉल और पास जाने की कोशिश करता हूँ मैं, बट रिस्क नहीं लेना। क्या देख सकते हैं आप, सेल्फी स्टिक लंबी कर दो थोड़ी, देख सकते हैं वाटरफॉल का सीन क्या है। पानी की वजह से मेरी आवाज़ नहीं आ रही है थोड़ी थोड़ी। ये मेरा बहुत सही जगह हो रही गाइस, आप आइए। ये रहा मैं, ये रहा मेरा दोस्त यार।
या वाटरफॉल, गुरु वाटरफॉल नाम है गाइस इस जगह का, देख सकते हैं आप सभी। ये रहा, बहुत प्यारा वाटरफॉल हो रहा है। गाइस ये देखिए सीन चल रहा है। तू मुझसे प्यार करती कि नहीं करती, तेरा मुझ पे प्यार है कि नहीं बता दे। गाइस थोड़ा सा कच्चे रास्ते से हम नीचे साइड उतरते। रुक जा रे। गाइस ये हम आ गए नीचे। वहीं से उतर जाता है। सकते गाइस हम पहुंच गए ये नीचे साइड, बिल्कुल पास में हूँ मैं। ये मेरा वाटरफॉल। अभी यहाँ पर थोड़ी फ़ोटोज़ वीडियो शूट करते हैं, फिर बताते हैं आपको आगे अपन कहाँ चलेंगे। तो गाइस ये वाला झरना हमने देख लिया, अब जा रहे हैं उस साइड एक और झरना है, वहाँ पर देखने। चलो वहाँ जाके आपको मैं दिखाता हूँ। गाइस थोड़ी सी ट्रैकिंग करके हम लोग जा रहे हैं अभी आगे। एक और वाटरफॉल है छोटा सा, ये इसके बाद बहुत अच्छी जगह गाइस, मस्ट विजिट प्लेस है मानसून के हिसाब से। तो नाम है, करेक्ट लोकेशन है गुरु वाटरफॉल मानपुर। गाइस हम देखो हम जा रहे थे शीतला माता फॉल, वहाँ पर पुलिस वालों ने बंद करके रखा। फिर सोचा टेको वाटरफॉल चले जाते या फिर कहीं और चले जाते हैं। बाकी हम रास्ते में आ रहे थे तो हमको गूगल मैप पे दिखा गुरु वाटरफॉल करके, तो हम ये वाले वाटरफॉल आ गए। तो अभी ये वाले वाटरफॉल ही अच्छा है गाइस। ये गाइस आगे चल रहे हैं हम। फिसलन बहुत है, बाकी ठीक है। अपने को ट्रैकिंग करने की आदत है इसलिए कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलो और आगे चलते गाइस वाटरफॉल के पास। ये मेरे दोनों दोस्त थोड़े मतलब मैं अच्छी तरह की ट्रैकिंग करता हूँ इनसे, इसलिए ये पीछे रह गए और मैं आगे आ गया हूँ, क्योंकि अपने को वाटरफॉल देख के जल्दी घर भी पहुँचना है। घर पहुँचना है क्योंकि शाम को सब दोस्तों का हैंग आउट है, सब दोस्त मिल रहे हो, टाइम से मिले नहीं इसलिए। और तो सुबह सुबह मैं यहाँ घूमने आ गया। ये देख सकते मैं पहुँच गया हूँ यहाँ पर, बस ये रहा। देख सकते हैं गाइस क्या शानदार व्यू आ रहा है। ये मैं थोड़ा कॉर्नर पर चल रहा हूँ। गाइस ये थोड़ी हिडन लोकेशन है, अगर आप गुरु वाटरफॉल कभी भी आते हैं तो थोड़ी आगे साइड आ जाइएगा और वाटरफॉल के साथ साथ, तो आपको ये लोकेशन देखने को मिलेगी। गाइस हम लोग थोड़ा सा आगे आए, वो पीछे चल के पीछे साइड से, तो हमको यहाँ पर एक ये एक मिनी वाटरफॉल मिला। लगता अच्छा रहा है वो। गाइस ये छोटा वाटरफॉल थोड़ा और आगे आए हम लोग। वो माइक निकल गया, सॉरी गाइस, माइक निकल गया था। ये आ गए और ये तो ऊपर साइड आ रहा है गाइस। चलो देख के आते ऊपर साइड क्या है। तो ये हम ऊपर साइड आ गए थे गाइस। चलो मैं थोड़ी अच्छी जगह जाके आपको व्यू दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं ऊपर साइड आया वो गाइस। आगे वाटरफॉल था एकदम वो ब्रिज के पास। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये जूम, फिर ये वहाँ से ट्रैक करते हुए यहाँ तक आया अभी। तो ये रहा वाटरफॉल गाइस। अभी हम लोग वापस नीचे जा रहे हैं। ऊपर आए थे बट अभी वापस नीचे जा रहे हैं।
बिकॉज नीचे जाना है। ओ मेरा पाँव फिसल गया, बचा बचा। सोच रहे कि यहाँ नीचे नीचे नदी से उतरे थोड़ा। अब देखते दोनों मिलकर डिसाइड करते हैं, बताता हूँ आपको मैं और आगे। गाइस वो थोड़ा नीचे साइड गए हम, अभी जैसे मैं आया हूँ, मेरे दोस्त आ रहे पीछे पीछे। ये जो मिनी वाटरफॉल था जो ऊपर से बह था उसका दूसरा पार्ट, और ये पीछे वाला वाटरफॉल। गाइस यहाँ फिसलन बहुत है, आप लोग आए तो पीछे तक ही रहे, यहाँ तक नहीं आए तो अच्छा रहे। ये रहा झरना, बट यहाँ फिसलन बहुत है, आगे जाने का सोच तो है, बता दो आगे इनसे। तो गाइस हमने डिसाइड करा कि अब वापस जाएंगे यहाँ से, पीछे साइड नहीं जा रहे। टाइम भी हो रहा है और हमारा दोस्त एक हार मान गया है, इसलिए क्योंकि वो बिकॉज चप्पल में आ गया, सुबह सुबह उसको उठा के ले आए हम, इसलिए। गाइस अभी थोड़ी सी धूप निकली है, ये देखिए, देख सकते हैं। अब ये रहा वो, गाइस मुँह हाथ धो लिए हमने, नहा लिया यहाँ से, धूप भी खिल चुकी है, तो अब घर के लिए निकलते हैं। तो चलो चले घर के लिए। गाइस नकली 50 का नोट, चलो गाइस। तो वही रास्ते से अपन वापस जा रहे हैं, यहाँ से अब अपनी गाड़ी उठाएंगे और अरे क्या मोबाइल चल, यहाँ से अपनी गाड़ी उठाएंगे और निकलेंगे मऊ के लिए अपने घर की ओर। चाय पियेंगे रास्ते में, फिर जाएंगे। ये आ रहे दोनों। चलो गाइस अब जहाँ से आए थे, सागर भाई और मैं वापस ऊपर वहीं से चढ़ रहे हैं। वो हमारा प्रियांश, उसका निकनेम पप्पी है, वो वहीं रुका हुआ है, फ़ोटो खींच रहा है। आ जाएगा धीरे से, अभी हम गाड़ी स्टार्ट करेंगे तो पीछे पीछे आएगा। बहुत पाँव थक गए गाइस, देख सकते हैं। एक फुल व्यू आपको दिखाता हूँ मैं, वीडियो पूरी लोकेशन। देख सकते हैं हम इसको छोड़ के भाग गए, ये आ रहा है पीछे, ये भाग रहा। देख सकते हैं गाइस, वो आ रहा है पीछे पीछे, बस उसको रोड तक बुलवाएंगे हम। उसने लेट क्यों करा, हमारी गलती थोड़ी ना। चलिए गाइस, उसने आके अगर हमको पकड़ ही लिया भाग के, मतलब हम ही रुक गए थे, गाड़ी रोक दी थी हमने। तो ये थी अपनी लोकेशन गाइस, देख सकते हैं। इस साइड ये है और इस साइड ये ब्रिज से। अब हम जा रहे हैं कहीं टपरी में चाय पीने, वैसे ढाबे पे रुक जाएंगे, इधर तो टपरी है, देखते हैं अब ढाबा मिला तो गाइस हमने चाय नाश्ता सब कुछ कर लिया, अब घर की ओर जा रहे हैं। तो होपफुली आपको ब्लॉग अच्छा लगा होगा। फर्स्ट टाइम ब्लॉग बनाया है मैंने, बाल भी बेकार होगा गाइस। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। आपका अपना उज्जवल, सब्सक्राइब करके जाना।